आस्था, ये देखो आ गया हमारा सौतेला भाई। चुप। आ गया भाई तू जॉब से? हाँ, मुझे खाना दे दे, भूख लगी है। दीदी क्यों देगी, जाके अपने हाथ से लेके खा। ऐसे मत बोल। कोई बात नहीं, मैं लेके खा लूंगा। तुझे उससे ऐसे बात नहीं करनी चाहिए थी। सगे भाई से बढ़कर है वो हमारे लिए। उसी की वजह से हमारे घर की रोजी रोटी चलती है। मुझे नहीं पता, वो सौतेला है बस। अरे रोक। बहन, इससे छोटी कॉलेज की फीस भर देना। लेकिन भाई तू उन पैसों से स्कूटी लेने वाला था ना। नहीं, छोटी कॉलेज ज़्यादा ज़रूरी है। मैं कुछ दिन और बस से जॉब पर चला जाऊंगा। मैं नहीं चाहता हूँ मेरी तरह कहीं नौकरी करे। मैं उसे बहुत बड़ा आदमी देखना चाहता हूँ। चल मैं चलता हूँ, जॉब पे जाना है।